क्या आप लोग कॉमेडी वीडियो के लिए साउंड इफेक्ट ढूंढ रहे हैं पर सही साउंड इफेक्ट कहीं मिल नहीं रहा है? तो आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में एक ऐसी वेबसाइट के बारे में बताएंगे जो आपको अनलिमिटेड साउंड इफेक्ट देगा। तो बने रहिए वीडियो में लास्ट तक। जो लोग वीडियो में नए हैं वो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। क्रोम को ओपन करके सर्च करना है मोई इंस्टेंट और इस वाली वेबसाइट पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप लोगों को ढेर सारे साउंड इफेक्ट देखने को मिलेंगे। जो भी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना हो उस पर क्लिक करें और डायरेक्ट यहाँ से डाउनलोड करें।